बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, मैं हूं दीवान और आप देख रहे हैं मेरा यूट्यूब चैनल दीवान मेडिसन। आज हम बात करेंगे एज़ोमैक्स 250 mg, फेक्जिट 60 mg और पल्मोनल शरबत। इस वीडियो पे आगे बढ़ने से पहले मैं आपको यही रिक्वेस्ट करूंगा कि आप मेरे यूट्यूब चैनल पर नए हैं तो मेरा यूट्यूब चैनल सब्सक्राइब करें और बेल आइकन को दबा दें ताकि मेरी आने वाली सारी वीडियो आप तक पहुंच सके। एज़ोमैक्स 250 mg एज़िथ्रोमाइसिन फार्मूले में एक एंटीबायोटिक है जो गला ख़राब, छाती ख़राब और ज़ख़म के लिए बहुत ही अच्छा कैप्सूल है। फेक्जिट गले में दर्द हो, नज़ला ज़ुकाम, एंटी एलर्जिक है। फेक्जिट एक फेक्सोफेनाडिन फार्मूले में गेट्स कंपनी की टेबलेट है। पल्मोनल शरबत सबसे ज़्यादा चलता है, खांसी का शरबत है पल्मोनल, ये खांसी के लिए। अगर आपको गले में दर्द है, छाती ख़राब है, नज़ला ज़ुकाम बुखार है तो आप एज़ोमैक्स 250, फेक्जिट 60 mg और पल्मोनल शरबत ले सकते हैं। इसका डोज़ क्या है? डोज़ एज़ोमैक्स 250 mg, एक कैप्सूल सुबह, एक कैप्सूल शाम। फेक्जिट 60 mg, अगर आपको ज़्यादा नज़ला और ज़्यादा ज़ुकाम या एंटी एलर्जिक ज़्यादा है तो आप सुबह शाम ले सकते हैं, वरना एक HC रात को ले सकते हैं, एक गोली रात को बस। पल्मोनल शरबत 2 चम्मच सुबह, 2 शाम, 2 दोपहर को, 3 टाइम 2-2 चमचे। इंशाल्लाह आपकी खांसी भी सही हो जाएगी, गला ख़राब वो भी सही हो जाएगा, एंटी एलर्जी गले में खराश है, गले में खिचखिचाहट है वो भी सही हो जाएगी इंशाल्लाह। और एज़ोमैक्स एक बेहतरीन बहुत ही अच्छा कैप्सूल है, सेंडोज कंपनी का है, ये एक बहुत मल्टीनेशनल कंपनी अच्छी है। फेक्जिट 60 mg आती है, 120 mg आती है, 180 mg आती है, डी भी आती है। लेकिन आप अगर पहली दफ़ा यूज़ कर रहे हैं तो फेक्जिट 60 वाली लें। और एज़ोमैक्स 250 mg है, इसमें 500 mg भी आते हैं। अगर आपकी उम्र 15 साल 20 साल से कम है तो आप एज़ोमैक्स 250 वाला यूज़ करें। एज़ोमैक्स 250 वाला एक सुबह एक शाम बहुत ही अच्छा कैप्सूल है। और पल्मोनल शरबत अगर आपकी उम्र 15 से 20 साल है तो 1 चमचा सुबह 1 शाम इस्तेमाल करें, और अगर 20 साल से ऊपर है तो 2 चम्मच सुबह, 2 शाम और 2 दोपहर को इस्तेमाल कर सकते हैं इंशाल्लाह। पल्मोनल एक CCL मल्टीनेशनल कंपनी का है, ये पाकिस्तान की कंपनी है। गेट्स कंपनी भी पाकिस्तान की कंपनी, एक मल्टीनेशनल है। एज़ोमैक्स सेंडोज कंपनी का है, ये भी अच्छा कैप्सूल है। एज़ोमैक्स इंशाल्लाह का आपका गले में दर्द होगा, गले में खारिश, गले में इन्फेक्शन, इंशाल्लाह सब कुछ सही हो जाएगा। अगर आपके गले में ज़ख़म है या छाती में ज़ख़म है, या अगर आप सिगरेट वगैरह पीते हैं, आपको बलगम आती है, वो उसके लिए भी बहुत ही अच्छा कैप्सूल है। इंशाल्लाह आप यूज़ करें, फिट हो जाएंगे। एज़ोमैक्स की इस वक्त प्राइस मैं आपको बता सकता हूँ कि 590 के हैं 12, और फेक्जिट की इस टाइम रिटेल है 270 की 20, तकरीबन 13.5 रुपये की, और एज़ोमैक्स तकरीबन 50 रुपये का एक है। और पल्मोनल का इस वक्त रिटेल है 87 रुपये 52 पैसे। फेक्जिट खारिश के लिए भी दे सकते हैं अपन, जिस्म में खारिश हो या किधर भी खारिश हो, जिस्म पूरे में खारिश हो, उसके लिए भी बेहतरीन टेबलेट है ये।